तो फ्रेंड्स हम लोग का पास है गया बजाज पल्सर। इसमें इंजन में क्या हो गया, खरखरा साउंड रखे घूम जाता है। इसको टाइट कर पहले। तो क्या करेंगे हम लोग, अभी मैग्नेट खुलते देखते हैं क्या प्रॉब्लम। हम लोग को इधर से ही प्रॉब्लम है, हो सकता है कि रंग का बेरिंग गया। पहले मैग्नेट साइड खुलते, मैग्नेट को करते ओपन, फिर देखते इसमें प्रॉब्लम क्या। क्या हुआ, रुको हमको दो, हमको दो कर भांगे से भांगे से बार कर द्वार मैग्नेट द्वार नीचे द्वारो अच्छा से यार। उठा मैग्नेट उठा, तो ऊंचा कर, इधर लगा, उठा उठा।